गुड मॉर्निंग ऑल, कैसे हैं आप सब। तो मुझे तो क्या है, कोल्ड एंड कफ, गले में भी आप सुन ही रहे होंगे गड़बड़ चल रही है। तो चलिए अब फटाफट बना लेते हैं ब्रेकफास्ट। तो गाइस, आज हमने बनाया है बेम्बिनो ब्रेकफास्ट में। यहाँ बन रही है चाय। तो ब्रेकफास्ट हमारा हो गया है। आज मेरी तन्वी का बर्थडे। हैप्पी बर्थडे तन्वी, मे गॉड ब्लेस यू। तो यहाँ धुल रहे हैं कपड़े। और ये देखिए, तो सो रहा है अभी तक। आनंद उठ जाओ, चलो जल्दी उठो, उठो जल्दी उठो। फिर ब्रश करके अभी करना है ना ब्रेकफास्ट, फिर पढ़ाई करनी है। उठ जाओ बेटा। अनंत उठो, अनंत जल्दी उठ जा। तो आज हमने बनाया है काले चने और अनंत कर रहा है ब्रेकफास्ट। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करते हैं, आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे, हष्ट-पुष्ट होंगे, बढ़िया होंगे और ईश्वर की कृपा आप सब पर बनी रहे, हम सब पर बनी रहे, पूरे विश्व पर बनी रहनी चाहिए। तो आज हो गई है 28 तारीख। 28 नॉर्मली 28 फरवरी को महीने का एंड हो जाता है, बट इस बार एक दिन एक्स्ट्रा है क्योंकि लीप ईयर है और सैलरी भी एक दिन लेट आएगी। चलो कोई बात नहीं, चलता रहता है। और बाकी रही आज एक, ये तो चलो एक जोक की बात थी। बाकी आज अगर हम देखें तो क्रिकेट की एक न्यूज़ सामने आई है जिसमें बीसीसीआई ने क्रिकेटर्स का कॉन्ट्रैक्ट रिन्यूअल किया है। उसमें से 2 खिलाड़ियों को साइडलाइन कर दिया गया है, ईशान किशन और श्रेयस अय्यर। और ये है क्या, क्यों किया गया? देखो, आप कितने भी बड़े खिलाड़ी हो, कितने भी अच्छे खिलाड़ी हो, लेकिन अगर आप रूल्स और रेगुलेशंस को नहीं मानोगे और गेम से ऊपर अपने आप को रखोगे तो कहीं ना कहीं आपको इसका नुकसान उठाना ही पड़ता है। अब ईशान किशन और श्रेयस अय्यर, बीसीसीआई ने इनको बोला डोमेस्टिक रणजी खेलने के लिए, बट ये लोग जो है अपना इन्होंने इंजरी का बहाना बनाया या जो भी करा, बट इन्होंने रणजी या डोमेस्टिक नहीं खेला। तो परिणाम स्वरूप बीसीसीआई ने इनका सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट रद्द कर दिया है। हालांकि प्लेयर अच्छे हैं, मैं भी पसंद करता हूं, लेकिन इनडिसिप्लिन कहीं बर्दाश्त नहीं किया जाना, तो इसमें चीज़ के फेवर में हूँ। तो यही चीज़ है कि इनडिसिप्लिन कहीं भी, चाहे वो लाइफ में कहीं भी बर्दाश्त नहीं किया जाना चाहिए। अब इन दोनों को इस चीज़ से सबक लेना चाहिए और जो आने वाले खिलाड़ी हैं या जो अभी करंट में खेल रहे हैं उन सबको भी इस चीज़ से सीख लेनी चाहिए कि अगर आप भारत के लिए नहीं खेल रहे हो, आप स्वस्थ हो, तो आपको डोमेस्टिक ज़रूर खेलना चाहिए, क्योंकि इसी से डोमेस्टिक के बेस पर ही भविष्य की नींव बनेगी और अच्छे खिलाड़ी निकल कर आएंगे। अगर वो एक्सपीरियंस खिलाड़ियों के साथ जो इंटरनेशनल खेल चुके हैं उनके साथ नए खिलाड़ी या ऐसे खिलाड़ी जो सिर्फ डोमेस्टिक खेलते हैं वो खेलेंगे तो उन्हें भी एक अच्छा एक्सपीरियंस होगा। तो बस यही है कि अपना काम करते रहिए, बाकी परिणाम ईश्वर देखेगा। बस मेहनत करते रहिए, डिसिप्लिन में रहिए। और आपको आज का व्लॉग कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें। थैंक यू सो मच।